ये आज हम चैप्टर 13 का नेक्स्ट टॉपिक नॉइज़ स्टार्ट करेंगे। इन जनरल द टर्म नॉइज़ मीन्स अनप्लेजेंट साउंड वेव्स experienced by listener, but in physics noise has following characteristics: no rhythmic behavior, irregular time interval of computation of vibration, variable energy state, irregular intensity। ये साउंड नॉइज़ की जो है करेक्टरिस्टिक्स हैं। ठीक है जी। एक जो नॉन रिदमिक बिहेवियर होता है, इरेगुलर टाइम इंटरवल फॉर कंप्यूटेशन ऑफ वाइब्रेशन होता है, वेरिएबल एनर्जी स्टेट है, इरेगुलर इंटेंसिटी है। फिर है जी ईयर फील्स प्लेजेंट इफेक्ट फॉर दोज साउंड वेव्स विच हैव रेगुलर पीरियडिक वाइब्रेशन इन द एनर्जीज फ्रीक्वेंसीज एंड इवन इंटेंसिटी लेवल। हमारे कान इन आवाज़ों को खुशगवार महसूस करते हैं जिनमें बाकायदगी के साथ वाइब्रेशन हो, फ्रीक्वेंसी और इंटेंसिटी हो। द रेंज ऑफ पीरियडिक साउंड वेव्स इज़ अबाउट 15 to 4000 हर्ट्ज़। पीरियडिक साउंड वेव्स की जो रेंज है वो 15 से 4000 हर्ट्ज़ तक है। वाइड रेंज पीरियडिक साउंड वेव्स आर कन्वर्टेड इनटू नॉन पीरियडिक वेव्स विच गिव वेरी अनप्लेजेंट इफेक्ट लिसनर। जब ये वेव एक हाथ से बाहर चली जाती हैं तो ये एक वो गैर बाकायदा बन जाती हैं जो सुनने वाले पर नागवार असर डालती हैं। बियॉन्ड दिस रेंज रिसीविंग साउंड सिग्नल आर पेनफुल। इस हद से ज़्यादा जो आवाज़ होती है, आवाज़ सुनने में ये दर्द या तकलीफ़ महसूस होती है। नॉइज़ इज़ आल्सो वन ऑफ द मेन कॉज फॉर क्रिएटिंग साइकोलॉजिकल एंड फिज़िकल स्ट्रेस इन डेली रूटीन। शोर हमारे रोज़मर्रा के मामूलात में ज़हनी और जिस्मानी दबाव पैदा करने की एक बड़ी वजह है। नॉइज़ आल्सो प्रोवाइड्स नेगेटिव इम्पैक्ट ऑन कंसंट्रेशन लेवल टू परफॉर्म एनी डेली लाइफ एक्टिविटी। नॉइज़ हमारी तवज्जो की सलाहियत पर भी मनफी असर डालता है जिससे रोज़मर्रा के कामों में मुश्किल होती है। ऑल आर मोस्टली इफेक्टेड बाई इन्वायरमेंटल नॉइज़ सोर्स। फॉर एग्जांपल, हम में से अक्सर अफराद माहौलियाती शोर से मुतासर होते हैं जैसे कि इंडस्ट्रियल बिल्डिंग, फैक्ट्रीज एंड मशीन्स और एयर कंडीशन सिस्टम। ठीक है जी। फिर है जी कंस्ट्रक्शन साइट्स। इसमें होता है जी साइट फॉर्मेशन, बिल्डिंग, रोड वर्क और डिमोलिटेशन, रेनोवेशन। ठीक है जी। फिर है जी ट्रांसपोर्टेशन, एयरक्राफ्ट, ट्रेन, रोड व्हीकल, वेसल्स वगैरह, पब्लिक प्लेस, ओपन मार्केट्स, स्ट्रीट पार्क्स एट्सेट्रा। ठीक है जी। नॉइज़ पोल्यूशन कैन बी रिड्यूस बाय यूज़ ऑफ एयर प्लग्स, टर्निंग ऑफ अप्लायंस व्हेन नॉट इन यूज़, प्लांटिंग मोर ट्रीज, लोअरिंग द वॉल्यूम, रेगुलर मेंटेनेंस ऑफ व्हीकल्स एंड मशीन एट्सेट्रा। शोर की नुज़ीकी को कम किया जा सकता है जैसे कि एयर प्लग का इस्तेमाल करके गैर ज़रूरी जो आपकी डिवाइसेस हैं उसको बंद करके ज़्यादा से ज़्यादा दरख्त लगा के आवाज़ को कम रखें। गाड़ियों और जितनी मशीनें हैं उनकी डेली आप बाकायदगी के साथ उसकी मरम्मत वगैरह करवाएं। बाय कंट्रोलिंग नॉइज़ वी कैन कंट्रोल नेगेटिव हेल्थ इफ़ेक्ट्स दैट नॉइज़ पोल्यूशन हैज़ ऑन एवरी वन। शोर को काबू में लाकर हम शोर की वजह से पैदा होने वाली सेहत के मनफी असर से बच सकते हैं। ठीक है जी। आगे है जी रिफ्लेक्शन, रेयर रिफ्लेक्शन एंड डिफ्रैक्शन ऑफ साउंड। साउंड वेव इंटरेक्ट विद देयर सराउंडिंग इन डिफरेंट वेज। आवाज़ की लहरें अपनी इर्द गिर्द के माहौल से मुख्तलिफ तरीक़ों से असरअंदाज होती हैं। दे कैन रिफ्लेक्ट और डिफ्रैक्ट डिपेंडिंग ऑन द सरफेस और मटेरियल दे इनकाउंटर। These behavior help understand how sound travel and why we hear in various situations। ये जो उसकी करेक्टरिस्टिक्स हैं ये हम सब में मदद देती हैं कि आवाज़ कैसे सफ़र करते हैं और मुख्तलिफ़ जगहों पर हम इसे कैसे सुनते हैं। सबसे पहले आता है रिफ्लेक्शन। साउंड कैन रिफ्लेक्ट विद इट हिट्स सरफेस एंड बाउंस बैक जस्ट लाइक लाइट रिफ्लेक्टिंग फ्राम मिरर। जब साउंड किसी सतह से टकराती है और वापस पलट के आती है तो उसको रिफ्लेक्शन कहते हैं, जैसे रोशनी किसी जगह से टकरा के वापस आती है। रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड वेव्स इज़ यूज्ड टू फाइंड द डेप्थ ऑफ ओशन। आवाज़ की वेव्स के रिफ्लेक्शन की वजह से हम क्या करते हैं जी, समंदर की गहराई नापने के लिए इस्तेमाल करते हैं। फॉर एग्जांपल, व्हेन यू क्लैप योर हैंड इन अ लार्ज हॉल। मिसाल के तौर पर जब आप किसी बड़ी जगह पर हाल पे तालियां बजाते हैं तो आवाज़ वापस आती है, ये भी एक रिफ्लेक्शन है। फिर आ जाता है जी डिफ्रैक्शन। साउंड वेव्स चेंज डायरेक्शन एज दे पास थ्रू डिफरेंट मटेरियल और लेयर्स एयर विद वेरिंग टेम्परेचर। आवाज़ की लहरें जब मुख्तलिफ मादों या मुख्तलिफ दर्जा हरारत वाली
हवा की तहों से गुजरती है तो वो अपना रास्ता बदल देती है। दिस का द साउंड इज़ बेंड एट स्पीड चेंज। इससे आवाज़ की रफ्तार बदलती है और अपनी डायरेक्शन भी क्या करती है, चेंज करती है। For example, distant sound are clear at night when cooler ground air and warmer upper air cause sound waves to bend toward the ground. मिसाल के तौर पर रात के वक्त दूर की आवाज़ें ज़्यादा साफ सुनाई देती हैं क्योंकि नीचे की ठंडी हवा और ऊपर की गर्म हवा आवाज़ को ज़मीन की तरफ मोड़ देती हैं। Sound waves bend when they move through water layers that have different temperature and densities. जब आवाज़ की लहरें पानी की मुख्तलिफ दर्जात और कसाफ और डेंसिटी वाली तहों से गुजरती हैं तो वो मुड़ जाती हैं। दिस बेंडिंग इम्पैक्ट हाउ सबमरीन एंड मैरीन एनिमल्स लाइक वेल्स कम्युनिकेट अंडर वाटर। ये मुड़ना इस बात पर असरअंदाज होता है कि आबदोज़ और समुद्री जानवर जैसे कि व्हील मछलियाँ वगैरह पानी के अंदर आपस में कैसे रब्ता करती हैं। फिर आ जाता है जी डिफ्लेक्शन। साउंड वेव्स बेंड अराउंड ऑब्स्टिकल्स और स्प्रेड आउट आफ्टर पासिंग थ्रू स्मॉल ओपनिंग। आवाज़ की लहरें रुकावटों के गिर्द मुड़ जाती हैं या छोटे सुराखों से गुजरने के बाद फैल जाती हैं। दिस अलाउज साउंड टू स्प्रेड इनटू एरियाज वेयर देयर इज़ नो डायरेक्ट लाइन ऑफ साइट। इस समझ से आवाज़ उन जगहों पर पहुँच जाती है जहाँ से वो सीधा रास्ता नहीं पा रही होती। For example, you can hear music playing from another room even if the door is slightly closed because the sound waves bend the spread as shown the figure. मिसाल के तौर पर अगर किसी कमरे का दरवाज़ा थोड़ा सा बंद हो तो भी आप अंदर से मौसीकी की आवाज़ सुन सकते हैं क्योंकि आवाज़ की वेव मोड़ कर फैल कर बाहर आ जाती है। ठीक है। Similarly, when someone calls your name from behind a corner, you can still hear them because the sound waves reflect around the wall. इस तरह अगर कोई शख्स किसी दीवार के पीछे से आपको आवाज़ दे तो आप उसे सुन सकते हैं क्योंकि आवाज़ की वेव दीवार के गिर्द मुड़ जाती हैं। ठीक है जी, तो ये था आज का लेक्चर, इसको आप अपनी कॉपीज़ में उतार लें।